ਸੜਕ ਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋਈਏ ਤੇ ਕੋਈ ਅਸੀਂ ਤੇਜ਼ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋਇਆ ਵੇਖ ਲਿਆ ਤੇ ਸਾਡੀ ਰਫਤਾਰ ਹੌਲੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਕੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਹਿਊਮਨ ਟੈਂਡੈਂਸੀ ਹੈ ਉਹ ਦੂਸਰੇ ਦੀ ਗਲਤੀਆਂ ਤੋਂ ਸਿੱਖਦਾ ਹੈ। ਵਿਕਾਰੀਅਸ ਰੀਇਨਫੋਰਸਮੈਂਟ ਤੇ ਵਿਕਾਰੀਅਸ ਪਨਿਸ਼ਮੈਂਟ ਦਾ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਹੈ। ਸੋ ਦੂਸਰੇ ਜਾਂ ਆਮ ਗਲਤੀਆਂ ਬੀਐਡ ਐਂਟਰੈਂਸ ਟੈਸਟ ਵਿੱਚ ਐਮਸੀਕਿਊ ਕੁਐਸਚਨ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਨੈਗੇਟਿਵ ਮਾਰਕਿੰਗ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹ ਕਾਮਨ ਗਲਤੀਆਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਹਨ, ਲਾਰਜ ਨੰਬਰ ਆਫ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਕਰਦੇ ਹਨ, ਤੇ ਉਹ ਗਲਤੀਆਂ ਨੂੰ ਘਟਾਇਆ ਜਾਏਗਾ ਤੇ ਪਰਫਾਰਮੈਂਸ ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਇਹ ਵੱਧ ਜਾਏਗੀ। ਹੁਣ ਇਹ ਮੋਸਟ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਆਸਪੈਕਟ ਜਿਹੜਾ ਰਿਪੀਟ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਨੈਗੇਟਿਵ ਮਾਰਕਿੰਗ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਗੈਸ ਵਰਕ ਲਗਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਨੈਗੇਟਿਵ ਮਾਰਕਿੰਗ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਗੈਸ ਵਰਕ ਲਗਾਇਆ ਜਾ। ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਤਿਆਰੀ ਨੋਰਮਲੀ ਲਾਰਜਲੀ ਸਾਡੀ ਘੱਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਜੋ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਨੇ ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ 5 ਦਿਨ, 3 ਦਿਨ, 4 ਦਿਨ, 6 ਦਿਨ, 8 ਦਿਨ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਨੈਚੁਰਲੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੈਸ ਵਰਕ ਤੋਂ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੰਮ ਲੈਣਾ ਪੈਣਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਵਿੱਚ ਜੋ ਵੀ ਗੈਸ, ਜੋ ਵੀ ਤੁੱਕਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਉਹ ਲਗਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਪਹਿਲੀ ਗਲਤੀ ਇਹ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਵਿੱਚ ਸਟਾਰਟ ਹੀ ਗੈਸ ਵਰਕ ਨਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਅਜਿਹਾ ਕਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਗੈਸ ਵਰਕ ਲਾਸਟ ਹੈ। ਔਰ ਗੈਸ ਵਰਕ ਮਤਲਬ ਇਸ ਦੀ ਕਾਫੀ ਕਲੈਸੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਹੈ, ਜੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕੁਐਸਚਨ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਨਾ ਹੈ ਉਹ ਨੌਲੇਜ ਨਾਲ ਹੀ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਨੌਲੇਜ ਨਾਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ 4 ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ, 1, 2, 3, 4 ਅਤੇ ਰਾਈਟ ਆਂਸਰ ਨੌਲੇਜ ਪਤਾ ਹੈ ਤਾਂ ਰਾਈਟ ਆਂਸਰ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਦੂਸਰਾ ਰੈਸ਼ਨਲ ਸਟ੍ਰੈਟਜੀਜ਼, ਰੈਸ਼ਨਲ ਜਾਂ ਥਿੰਕਿੰਗ ਬੇਸਡ ਸਟ੍ਰੈਟਜੀਜ਼, ਜਾਂ ਰੈਸ਼ਨਲ ਗੈਸ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਟ੍ਰਿਕ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ ਨਾ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨੌਲੇਜ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ 4 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜਾ ਠੀਕ ਹੈ, ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਆਪਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਟੈਗ ਵਰਡ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਵਰਡ ਦੇ ਨਾਲ ਆਈਡੈਂਟੀਫਾਈ ਕਰ ਲਿਆ ਕਿ ਇਹ ਜੋ 2 ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ ਇਹ ਗਲਤ ਹੈ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਡਿਲੀਟ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਸਟੈਪ ਬਾਏ ਸਟੈਪ ਰਾਈਟ ਆਂਸਰ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਫਿਰ ਇਹ ਅਪਣਾਉਣਾ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਪਾਰਸ਼ੀਅਲ ਨੌਲੇਜ ਹੈ ਉਦੋਂ ਰੈਸ਼ਨਲ ਗੈਸ ਸਾਰੇ ਚੱਲਦੇ ਹਨ, ਟੈਗ ਵਰਡ ਦਾ ਪ੍ਰਯੋਗ ਇੱਥੇ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਅੱਗੇ ਬਚਦਾ ਹੈ ਕਿ ਗੈਸ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੋਬੇਬਿਲਿਟੀ ਦੇ ਆਧਾਰ 'ਤੇ ਲੱਗਦੇ ਹਨ, ਹੈ ਨਾ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਉਹ ਪਿਓਰਲੀ ਜਿਸ ਨੂੰ ਕਹਾਂਗੇ ਅਨਰੈਸ਼ਨਲ ਗੈਸ ਹੈ, ਉਹ ਕਿੱਥੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦੇ ਹਨ ਕਿ ਪਿਛਲੇ ਪੇਪਰ ਸੈਟਰ ਨੇ ਜਾਂ ਨੋਰਮਲੀ MCQ ਕੁਐਸਚਨ ਬਣਾਉਂਦੇ ਸਮੇਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਾਇਸਿਸ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਇਹ ਝੁਕਾਅ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਏ ਵੱਲ ਹੈ, ਬੀ ਵੱਲ ਹੈ, ਸੀ ਵੱਲ ਹੈ, ਡੀ ਵੱਲ ਹੈ, ਕਿਹੜੀ ਆਪਸ਼ਨ ਵੱਲ ਹੈ, ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਅਲੱਗ ਤੋਂ ਪਾਏ ਹੋਏ ਹਨ, ਲੌਂਗ ਟੇਲ ਹੈ, ਲੰਬੀ ਟੇਲ ਵਾਲੇ ਕਿੰਨੇ ਉਸ ਨੂੰ ਪ੍ਰੈਫਰ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਸੋ ਓਪੋਜੀਸ਼ਨ ਹੈ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਕੁਆਂਟੀਟੇਟਿਵ ਨੰਬਰ ਵਾਲਾ ਆਰਡਰ ਵਾਲੇ, ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਸਾਰੇ ਪਏ ਹੋਏ ਨੇ, ਇਹ ਦੇਖੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹਨ। ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਨਾਲ ਪਰਫਾਰਮੈਂਸ ਵਧੀਆ ਹੋਏਗੀ, ਨੋ ਡਾਊਟ, ਇਸ ਨੂੰ ਅਪਲਾਈ ਵੀ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸ਼ੁਰੂ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਪਹਿਲਾ ਕੰਮ ਇਹ ਲੈਣਾ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਨੌਲੇਜ ਬੇਸ, ਮੰਨ ਲਓ 150 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 150 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ 20 ਕੁਐਸਚਨ, 30 ਕੁਐਸਚਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਹੋਣਗੇ, ਦੀ 20-30 ਕੁਐਸਚਨ ਤੁਹਾਡੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਸੋਲਵ ਹੋਣਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜਿਹੜਾ ਦੀ ਬਿਲਕੁਲ ਤਿਆਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪੋਸੀਬਲ ਹੈ, ਇਹ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗੈਸ ਵਰਕ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਰੈਂਡਮ ਵਾਲਾ ਲਗਾਉਣਾ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲਗਾਉਣਾ ਹੈ ਜਿੱਦਾਂ ABCD ਵਾਲਾ ਹੈ, ਫੁੱਟਪ੍ਰਿੰਟ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਇਹ ਗੈਸ ਵਰਕ ਬਿਲਕੁਲ ਲਾਸਟ 'ਤੇ ਲਗਾਉਣੇ ਨੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਥਿੰਕਿੰਗ ਤੁਹਾਡੀ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇ ਕਿਸੇ ਏਰੀਆ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ, ਸੋਚ ਕੇ, ਦਿਮਾਗ ਤੋਂ ਕੰਮ ਲੈ ਕੇ ਫਿਰ ਹੀ ਆਪਸ਼ਨ ਲਾਉਣੇ ਹਨ। ਸੋ ਪਹਿਲੀ ਗਲਤੀ ਨੋਰਮਲੀ ਜਿਹੜੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਗੈਸ ਵਰਕ ਨਾਲੋਂ ਨਾਲ ਸ਼ੁਰੂ ਵਿੱਚ ਲਗਾ ਲੈਂਦੇ ਹਨ। ਹੋਣਾ ਕੀ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, 1 ਰਾਊਂਡ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਲਓ, ਏ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਜ਼ੈਡ ਤੱਕ, 1 ਨੰਬਰ ਕੁਐਸਚਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 150 ਕੁਐਸਚਨ ਤੱਕ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਾਰੇ ਨੌਲੇਜ ਬੇਸ ਅਤੇ ਰੈਸ਼ਨਲ ਜਿਹੜੇ ਕੁਐਸਚਨ ਤੁਹਾਡੇ 100% ਸ਼ੋਰ, 90%, 80% ਸ਼ੋਰ ਹੋਣ ਦੀ ਆਸ ਹੈ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਸੋਲਵ ਕਰ ਲਓ। ਬਾਕੀ ਜਦੋਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਔਰ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਥੇ, ਬਿਲਕੁਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੋ, ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਥਿੰਕ ਓਵਰ ਕਰੋ, ਲਾਸਟ ਦਾ ਜਦੋਂ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਬਚਦਾ, 10 ਮਿੰਟ ਬਚੇ ਆ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਤੁੱਕੇ ਵਗੈਰਾ ਲਗਾਓ, ਫਿਰ ਇਸ ਗਲਤੀ ਤੋਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਚਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਦੂਸਰਾ ਗੱਲ ਕਿ ਨੋਟ ਰੀਚਿੰਗ ਐਟ ਐਂਡ ਔਰ ਕੰਪਲੀਟਿੰਗ ਬਿਫੋਰ ਦਾ ਟਾਈਮ, ਅਜਿਹੇ ਵੀ ਸ਼ਖਸ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਤਿਆਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਸੱਚਮੁੱਚ, ਤੁਸੀਂ ਲੱਗਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਦੇ ਕੀਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਹ OMR ਸ਼ੀਟ ਹੈ ਨਾ, ਮੰਨ ਲਓ ਕਿ ਅਸੀਂ 150 ਕੁਐਸਚਨ ਕਰਨੇ ਹਨ
और 150 मिनटां दे विच ही करने हैं। जे गलती होवे तो माफ करना, मेरे ख्याल चेन्नई ने 150 क्वेश्चन करने ने, एक मिनट आया एक क्वेश्चन। तो जदों असी की करते हाँ कि टाइम 150 जिहड़ा सी लगभग 150वें ते 40वें ते पहुँच जाना चाहिए सी, जदों तुहाडे कोल 20-25 मिनट पए सी। हुंदा की है असी 100वें 120वें 130वें क्वेश्चन ते हाँ ते टाइम पूरा हो जाता है, मतलब असी लास्ट क्वेश्चन ते पहुँचते ही नहीं हाँ। इसका नुकसान सब तो वड्डा की हुंदा है, वह दूसरी गलती दे नाल इंट्रैक्शन है। दूसरी गलती की है, इत्थे लिखी हुई कि असी डिफिकल्ट MCQ विच जिहड़े है फस जाने हाँ। मैं तुहानूं दसां, मैं जदों मैनूं 20 साल हो गए ने, रिसर्च करवाई है, PhD अवार्ड कराईआं हन, जदों मैं लिखदा हाँ मैं कुछ स्पैलिंग एरर बहुत हुंदे आ, इत्थे लिखदे भी हुंदे हन। जे मैं हुण स्पैलिंग एरर ते सोच के सब कुछ ना करदा, इन्नियां किताबां ना लिखदा, रिसर्च ना करवांदा, मैं स्पैलिंग एरर ते ही फस जांदा ते मैं इत्थे नहीं सी पहुँचना। मैनू किसी ने कमेंट किए ने कि पंजाबी पढ़ो बोलो, जां इस तरह के पंजाब तुसी सरदार हो, पंजाबी क्यों नहीं बोलते। मैं भाषा प्रति वायस नहीं हाँ, धर्म प्रति वायस नहीं हाँ, और कास्ट प्रति वायस नहीं हाँ, सब दी इक्वल रिस्पैक्ट है। और ये टूल ने साडे, ये जिंदगी दे फाइनल चीज़ा नहीं हैं, फाइनल चीज़ है मौत तो पहला दी तैयारी, उस वल ध्यान दईए। मैं उन्होंने जवाब भी दिता सी, माइल्स टू गो बिफोर आई स्लीप, मैं इन्हां क्वेश्चनां च नहीं फस जाना। असी की करते हाँ, असी उहदे विच फस जाने हाँ, मैं डिफिकल्ट क्वेश्चन च फस जाना हाँ। लार्ज नंबर ऑफ कैंडीडेट डिफिकल्ट क्वेश्चन च फस जाते हैं। मैं तुहानूं दसदा हाँ हुंदा की है, साढ़े कोल टोटल 5 सैक्शन ने, ए जनरल अवेयरनैस, टीचिंग पोटेंशियल, जनरल मैंटल एबिलिटी, इंग्लिश ते पंजाबी। हुण एक कैंडीडेट है उस लई हो सकता है मैंटल एबिलिटी दे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा वेरी वेरी डिफिकल्ट होन, है ना। दूसरा मैथ वाला है उहदे लिए बहुत ईजी होन, ये पॉसिबिलिटी है। सो ये इंडिविजुअल डिफरेंस ने, किसी लिए अवेयरनैस बड़ी वीक हो सकती है, वेरी वेरी डिफिकल्ट हो सकती है, किसी लिए ईजी हो सकती है, किसी लिए टीचिंग पोटेंशियल नॉर्मली ईजी हुंदा है, पंजाबी भी ईजी हुंदा है, इहदे दी नेचर है। जे थोड़े जिहे नुक्ते देख ले तां हुण की है कि ये नहीं है कि ये 30 क्वेश्चनों के विचों कोई भी डिफिकल्ट नहीं होएगा, होगा इस 30 विचों भी होएगा, इस 30 विचों भी होएगा, इस 30 विचों भी होएगा, इन 30 विचों भी होएगा। तो हुंदा की है, जिंदगी भी इदा ही है, तुहानू रुकावटां पाई जाती हैं छोटे छोटे, मन की करता है जिहड़ियां नॉट मीनिंगफुल, तुहाडे गोल दे लई मीनिंगफुल चीज़ां नहीं है, उत्थे असी रुक जाने हाँ। असी रुकना नहीं है, असी गलती की करते हाँ, रुक जाने हाँ। वो रुक के की हुंदा है, ये डायग्राम होएगा इत्थे देखो, एक मिनट मैं सचमुच ट्रायल UGC नैट वाले तो वैसे किया। सो एक क्वेश्चन है वो तुहाडा जिड्डी लंबी लेंथ है इन्ने सैकेंड लै रहा है। पहले क्वेश्चन ने सॉल्व होने लिए देखो 50 सैकेंड लाए, इस क्वेश्चन ने 70 सैकेंड लाए, इस क्वेश्चन ने 100 सैकेंड लाए, इसने भी 100 सैकेंड लाए, ठीक है। कई क्वेश्चन देखो तुसी दो दो मिनट लै लेंगे, इदा के क्वेश्चन भी होंगे 3 मिनट लै लेंगे, समझते हो गलू। और कई क्वेश्चन इतने पे है 20 सैकेंड सॉल्व हो गया, टिक किया 20 सैकेंड 35 सैकेंड ये टिक हो गए। ये क्वेश्चन जेड़े सी ध्यान नाल सुनना, नुकसान की हुंदा है जदों जिन्हों मैं दो दो मिनट भी लवाए, अच्छा प्रोबेबिलिटी की है कि वह दो मिनट लाने के बावजूद भी मैं 0 हासिल कर लिया, इतने 30 सैकेंड ला के भी मैं 1 मार्क गेन कर लिया। इट मीनस जिहड़ा बच्चा लास्ट क्वेश्चन तक पहुँचता ही नहीं है, इतने ही अंत हो गया, उसने जिहड़े अगे सौखे क्वेश्चन पे सी नंबर वैसे ही पे सी, सब लई पे सी, वह कलैक्ट ही नहीं किए। दैट इज़ वाई ये गलती मैक्सिमम लोग दूसरे पेपर विच सबजैक्टिव टाइप क्वेश्चन भी करते हैं कि जी टाइम हो गया सी, मेरे को लिखन तो हैगा सी, तो फिर टाइम मैनेजमेंट किन्ने करनी सी, आंडिया ने करनी सी कि गुआंढ़िया ने करनी सी, असी करनी सी, असी जिम्मेवार हाँ। सो इना जो आंदा है पहला उत्थे पहुँच जाओ, टाइम तो पहला पहुँच जाओ, टाइम तो पहला पहुँच के फिर जिहड़ी तुहाडी रेंज विच है उहनू उहदे नाल पंगा लो। इन्ना मैं पंगा लै सकदा, इन्ना लै सकदा, इन्ना मैं नहीं लै सकदा, इन्ना नहीं लै सकदा, उहनां नू छड्ड दिओ या छड्डणा सिखो।
एक स्टोरी है, वेरी स्टोरी। एक बाप ते उदा बेटा वो पहाड़ ते चढ़न वाली प्रैक्टिस ये डिस्कवरी चैनल विच मैं देखी सी, लाइफ तो सीखी जा सकती है। तो की हुंदा है कि बाप ते बेटा हुन पहाड़ ते चढ़ रहे ने, रस्सी जिहड़ी है हौली हौली टुट जाती है, बाप नीचे है बेटा उपर है, तो बाप का एक्सपीरियंस बहुत है तो उन्होंने कोई स्ट्रैटेजी नहीं सुझदी। हुंदा की है वो डिस्कस करते हैं कि किया जाए, इन्नी देर में रस्सी खुलती है, थोड़ी थोड़ी भुरदी जा रही है, वेट पै रहा है। बाप नू एक गल क्लीयर हो गई कि यह रस्सी जिथों उपरों टुट रही है, दोनों ही लटक रहे हैं, और यह रस्सी एक जाने का बोझ झल सकती है, वह एक्सपीरियंस सी, जां एक जाने के बोझ झलन की टाइम जिहड़ा है वह रस्सी वध हो जाएगी। बाप की करता है, रस्सी छड़ दिंदा है, अपने आप नू खत्म कर लेंदा है, रस्सी एक जने का भार सहार जाती है और बेटा बच जाता है। असी छड़ना नहीं सीखते, असी उन्होंने फड़ के बैठे हाँ। असी दुनिया च जिंदगी जिन्हों चेंज नहीं कर सकते, असी उदे बारे रोज़ सोच रहे हैं, अखबार न्यूज़पेपर चो लै रहे हैं, एग्जाम विचों असी वो लै रहे हैं जो जिसदों असी चेंज ही नहीं कर, जिन्हों असी सॉल्व ही नहीं कर सकते, उसना पंगा नहीं लेना, उसनू छड़ देना है, उसनू थोड़ा जिहा ट्राई करना है, उत्थे गैस वर्क लगा लेना है, इन्नियां वीडियो कढ़ियां हाँ, पर उत्ते टाइम गलती की करते हैं, गलतियां वाला वीडियो उत्ते राजे टाइम जिहड़ा है व्यर्थ ना करो, व्यर्थ ना करो उस रिश्ते ते लाइफ ते ईवेंट ते जिथे मैक्सिमम एनर्जी लाई जाते, आउटपुट नहीं मिलती, छड़ना सीखो, रिस्पैक्टफुली छड़ना सीखो। तो इन्हों मन के चलो कि 150 तो कोई भी नहीं कर सकता, सो उन्होंने छड़ के तुसी लास्ट ते पहुँचो और दूजे राउंड विच ए देखो कि मैं किहड़े सॉल्व कर सकता हाँ। उन्होंने टाइम दो ते तुसी लास्ट 5 मिनट च 10 मिनट च जिन्ना तुहानू मैनेज कर सकते हो, फिर वो जिहड़े लास्ट गैस वर्क हन वो लगा दो। हुण यही गलती होर कोई केड़ी कीती जांदी है कि कई लोग की करते हैं कि सारे क्वेश्चन कर ले जी 150 मिनट सीगे, तो मैं जी पेपर 130 मिनट 20 मिनट पहला ही कर लिया, अजिहा ना करो। इट मीनस कि तुहानू 20 मिनट मिले सीगे, ये तो पॉसीबिलिटी नहीं है कि तुसी 130 कर ले तो 150 दे 50 ठीक हो जाएंगे। नैचुरली कई क्वेश्चन औखे डिफिकल्ट सारे लिए होंगे, जे मान लो 20 क्वेश्चन भी वो औखे सन हाँ, देख लो उन्होंने किन्ने क मार्क्स वध आए होंगे। तो मैं कहना हाँ 20 क्वेश्चन 10 क्वेश्चन 15 क्वेश्चन जिहड़े डिफिकल्ट सीगे उन्होंने पहले राउंड विच छड़ दिओ, और लास्ट के जो 20 मिनट बचे है उन्होंने जोड़े थोड़े रेंज में है, जहाँ 3, 4, 5, 6, 7 तो ज़्यादा सोच के टाइम 20 मिनट कंज्यूम करके उन्होंने राइट आंसर लगा सकते हैं, ये टाइम उन्होंने लगाओ। और पेपर अपना कंपीटेटिव एग्जाम हाँ, तो तुहानू ज़्यादा है कि सीट शोर है, कॉम्पीटिशन घट है, गल वक्री है, पर यह नुकता अपना लो कि पेपर मैं 150 मिनट ते ही देना है, मैं लास्ट मिनट भी अच्छी तरह यूज करना है। ये गल वक्री है कि 2, 3, 4, 5 मिनट पहले तक यह इंश्योर कर लो कि नैगेटिव मार्किंग नहीं है, मैं लास्ट सारे क्वेश्चन मेरे अनमार्क तो नहीं कोई रह गया, सारे क्वेश्चन मैं कर ले हैं, लास्ट तो लास्ट 1 मिनट 2 मिनट बचे हैं, उससे एक क्वेश्चन बारे सोचते रहो। मैं भी इदा करता ही सोचते रहो, लास्ट मिनट चो वो एक या दो क्वेश्चन जड़े ने वो सॉल्व करो, 150 दे 50 मिनट इस तरह यूज करो। सो ये गलती जड़ी की जाती है। होर इस तो इलावा है कि टाइम मैनेजमेंट नहीं है। टाइम मैनेजमेंट की है कि असी करते हाँ किसी वेले किसी पेपर नू ज़्यादा टाइम दे दें हाँ, गल उही आ रही है डिफिकल्टी वाली। सो टाइम पंजाबी बहुत घट टाइम लेंदी है नॉर्मली है ना, जिहदी पंजाबी नहीं पढ़ी वो इत्थे भी फस सकता है। सो इन्हां दा टाइम बचा के नाल नाल जिहड़ा है डिस्ट्रीब्यूट करो, और टाइम मैनेजमेंट करो कि तुसी हर 30 मिनट बाद घड़ी नू देखना है, 20 मिनट बाद घड़ी नू देखना है, 40 मिनट बाद, ये अपनी खुद की सैटिंग करो कि टाइम देखना है कि मेरी स्पीड ठीक है, मैं कितने पहुंच गया हाँ। मेटाकोग्निटिव स्ट्रैटेजी है, ये गलती बहुत लोग करते हैं टाइम मैनेजमेंट की, लाइफ विच भी टाइम मैनेजमेंट और सबनों 24 घंटे मिले हैं, पर उससे विच ही कोई हीरो बन जाता है, उससे विच ही कोई जीरो बन जाता है, ये तुहानू सोचना होगा। मेरे ख्याल से इन्निया बहुत ने होर की करनिया है, लैक ऑफ सैल्फ कंट्रोल है, उही है कि किसी ज़्यादा वक्त किसी घट वक्त दे दिता,
चलो फटीक है, स्ट्रेस है, स्ट्रेस च नहीं रहना, डीप ब्रीदिंग कर लो, मेडिटेशन है, थैंक यू गॉड है, ये तो कदों भी किया जा सकता, दो जो दे रहा है अच्छा ही दे रहा है, इसनों तुसी खुद मेरे कहनते नहीं करना, मेरे कहनते नहीं करना, खुद देखना है कि सचमुच है मेरी लाइफ बहुत अच्छी है, बहुत अच्छा कुछ है, पॉजिटिव है, वो पॉजिटिव नू देखो, मेरे हर वीडियो के उत्ते लिखा हुंदा फोकस ऑन पॉजिटिव, सो स्ट्रेस काहदी लैनी है, स्ट्रेस लो थोड़ी जी लो, जेन्युइन लो, ओवर स्ट्रेस ना लो, तो ये नहीं है कि सारी रात सुते नहीं है, थक ही गए हैं, पहले दिन ज़्यादा पढ़ते रहे हैं, अखा ही नहीं है काम कर दियाँ, 150 मिनट लगातार अखा यूज़ करना है वो फटीक फैक्टर है। सो पामिंग मैं होर वीडियो भी दसी है, पामिंग एक बड़ी अच्छी बुक है अखा से कि अखा कि ठीक रह सकती हैं, सारी उम्र चश्मा नहीं लगेगा, बुक मेरे को पई है, पामिंग की है कि इन्हों फटीक है, अखा थक रही हैं, इन्हों थोड़ा जहा हथेली दे नाल तुसी सोच रहे हो, कोई क्वेश्चन पढ़ रहा है, पढ़ के तुसी उदे बारे सोच रहे हो, थिंकिंग तो चल रही है लेकिन अखा नू सेंसेस नू रेस्ट मिल गई है, 20 सेकंड विच हर 20 मिनट बाद 30 मिनट बाद ये जरूर जरूर कर लो। सो ये गलतियां जिहड़े नॉर्मल लोग करते हैं जिन्हां करके मार्क्स कटते हैं, जे तुसी चाहो जे तुहानू लगे ठीक तां अपना सकते हो, जे तुहानू ठीक ना लगे तो फिर ना अपनाइयो, क्योंकि तुहाडे कोलो मेरे नालो बैटर जिहड़ी चीज़ पई है, हाँ उन्होंने शेयर करो, मैं दूसरों नूं जे तुसी चाहुंदे हो दसना शेयर कर सकते हाँ, कोई भी प्रैक्टिस लाइफ की कोई भी गल, ओके, थैंक यू।